हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ बात करने वाला हूँ आज आपसे आरआरबी बोर्ड की तरफ से, मतलब रेलवे बोर्ड की तरफ से यहाँ बहुत बड़ा विज्ञापन निकला है। आप स्टूडेंट के लिए जिन्होंने रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म भरा था वो इस फॉर्म को भी भरेंगे ऑल इंडिया के लिए। तो उससे पहले मैं आपसे विनती करता हूँ, यदि आप मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लेना, क्योंकि मैं ऑल इंडियन गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट लाता हूँ आप तक पहुँच सके सबसे पहले। रेलवे ग्रुप डी बोर्ड की तरफ से भी जो मैं लेटेस्ट अपडेट लाता हूँ, एसएससी जीडी वगैरह वगैरह, जो भी आपकी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट लाता हूँ आप तक पहुँच सके सबसे पहले। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर दीजिए इसे। तो मैं यहाँ बताने वाला हूँ आज आपको कि कितनी पोस्ट है, क्या क्या उसकी एज का क्राइटेरिया मांग रखा है और क्या क्वालिफिकेशन मांग रखी है। तो देखिए, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करिए, नहीं तो आपकी समझ में नहीं आएगा कितनी पोस्ट हैं, कैसे कैसे। चलिए वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। देखिए, ये आरआरबी जी CMA एंड DMA रिक्वायरमेंट 2019 ये इंजीनियर की पोस्ट पे है, लेकिन आप इसको फॉर्म को भर सकते हैं। वो देखिए कैसे कैसे इस फॉर्म को भरना है। अब इसका चालान देख लीजिए। ओबीसी का 500, SC ST और जनरल का, SC ST का 250 और जनरल OBC का 500 रुपये है। स्टार्टिंग जो है 2 जनवरी से हो जाएगा और लास्ट डेट है 31 जनवरी, और पेमेंट लास्ट डेट है 4-5 फरवरी, और फाइनल जो है होगा इसका 7 फरवरी को होएगा। एडमिट कार्ड अभी नोटिफाई कोई वो नहीं है, और एग्ज़ाम डेट भी कभी वो नहीं है। देख लीजिए आप, एज ऑल ओवर इंडिया, एक एज ऑन 1 जनवरी 2019 को इसकी डेट ऑफ बर्थ मांग रखी है। 1 जनवरी 2019 को आपकी डेट ऑफ बर्थ 18 साल होनी चाहिए मिनिमम, और मैक्सिमम होनी चाहिए आपकी 33 साल। अब देख लीजिए 14,033 पोस्ट हैं। ये बहुत ही ज़्यादा है। 14,033 पोस्ट, क्योंकि आरआरबी ग्रुप डी में कुछ बच्चे चले जाएंगे और कुछ बच्चे जो बचे हुए हैं वो ALP में चले जाएंगे। कम से कम 1-1.5 लाख बच्चे आपके खाली हो जाएंगे। लेकिन अब आप देख लीजिए कितने ज़्यादा बच्चों में कंपटीशन था। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ऑल इंडिया में तो बहुत ज़्यादा कैंडिडेट हैं। देखिए, कैंडिडेट कितने भी हों लेकिन कंपटीशन कुछ ही में होता है। तो आप, अगर आप कब गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो इस फॉर्म को ज़रूर भरना है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्वालिफिकेशन मांग रखी है। देखिए, इसका पे स्केल भी देख लीजिए। 35,400 सातवां भी इसमें, जो सातवां वेतन आयोग था वो इसमें लग चुका है। देखिए, अगर आपके पास जूनियर इंजीनियर इंफॉर्मेशन, अगर आपके पास PGDC है या BSc है कंप्यूटर साइंस, या BCA BTech इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंप्यूटर साइंस, बिल ओलेबिल, ये कोई सा भी इनमें से एक वो है तो आप इस फॉर्म को, इस वाली पोस्ट को भर सकते हैं। अब देख लेते हैं इस वाली पोस्ट में क्या क्या मांग रखा है। कैंडिडेट हैविंग बैचलर डिग्री इन साइंस विद फिजिक्स एंड केमिस्ट्री सब्जेक्ट, एंड आप इसको भर सकते हैं आराम के साथ। कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं, बस आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री और साइंस के साथ, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। अब देख लेते हैं इसके लिए जूनियर इंजीनियर डिपोर्ट। अब देख लीजिए यहाँ, कैंडिडेट हैविंग इंजीनियर डिग्री डिप्लोमा इन रिलीवेंट, आपके पास किसी भी एक ट्रेड से कोई भी 1 साल का 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो देखिए, अब मैंने आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है। मेथड ऑफ सिलेक्शन विल बी बेस्ड ऑन द ऑनलाइन एग्ज़ाम, मतलब तुम्हारा जो एग्ज़ाम होएगा वो ऑनलाइन टेस्ट होएगा और बस उसी पे सिलेक्शन हो जाना है। देखिए, अभी स्टार्ट नहीं है, और ज़्यादा जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन इसका देख सकते हैं ऑफिशियल, और इसका सिलेबस भी देख सकते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन भी यहाँ देख सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दिए, और कोई डाउट तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। चलिए चलते हैं जब तक कि नेक्स्ट वीडियो।